बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है दोस्तों? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने नाम की किस तरह रिंगटोन बना सकते हैं। रिंगटोन बना के अपने मोबाइल में डाल के आपके नाम की ही होगी, जो भी नाम होगा आपका उसी नाम से रिंगटोन होगी, और डाउनलोड करके अपने मोबाइल पर लगा सकते हैं वो रिंगटोन, जैसा भी नाम हो। उससे पहले मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा कि मेरे हमसरे की चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जिन लोगों ने पहले कर लिया उनका बहुत शुक्रिया। साथ में वीडियो को लाइक भी कर दिया करें अगर अच्छी लगे तो चलिए शुरू करते हैं। ये आपको बता दूं कि कोई एप्लीकेशन या कोई सॉफ्टवेयर आपको नहीं उठाना। आपको सिर्फ गूगल क्रोम में जाना है या किसी भी ब्राउज़र में जाना है। मैं यहाँ से गूगल क्रोम ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद आपने लिखना है सिंपल FDMR। ये 4 ऑप्शन आ गए, आप देख सकते हैं ऊपर। इनमें जो सबसे ऊपर वाला है ना, नेम रिंगटोन फ्री डाउनलोड, इधर जाना है सबसे ऊपर वाले में। यहाँ नीचे बहुत से नाम हैं। अगर इनमें से आपका कोई नाम है तो यहाँ से ले लें। अगर इनमें से कोई नहीं है तो कोई बात नहीं, ऊपर सर्च कर लें। यहाँ पे ये देखें सर्च का ऑप्शन है। यहाँ पे कोई भी नाम लिखें, जो भी नाम आपका हो या किसी दोस्त का, भाई का। मैं एक नाम लिखता हूँ ताहिर, और इसको सर्च करता हूँ। अब देख लें मैंने सिर्फ ताहिर लिखा, बाकी वो सब काम वो खुद करेगा। ये देखें, ये सबसे ऊपर वाला है या नीचे, जो भी आपको अच्छा लगे। यहाँ नीचे हैं, ये नीचे देखें तीर का निशान जो ऊपर है ये डाउनलोड है। अगर आपको डाउनलोड मोबाइल में करनी है, अगर नीचे वाला है तो ये आपके किसी भी प्ले में चलेगा। तो यहाँ से मैं प्ले करके देखता हूँ, आप देख लें। कोई भी नाम हो, ये देखें। इस तरह आ जाएगी। तीर के नीचे इसे से आप प्ले कर सकते हैं। जो ऊपर है, इसके ऊपर है डाउनलोड, वो डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको शेयर ज़रूर कर देना। बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।